हाँ सर, मेरा नाम तौसीफ अहमद है। मेरा फादर का नाम शफी अहमद है। मैं बेलारूस को वर्क परमिट लेके डेयरी फार्मिंग के लिए जा रहा हूँ मैं। ठीक है, मेरी मंथली सैलरी रहेगी $500। ठीक है, और जब भी मुझे इंडिया जाना है अपनी मर्जी से, तो कंपनी के इंस्ट्रक्शन हिसाब से जो भी मेरा फाइन बनेगा वो मैं भर के आऊंगा। यानी जब कंपनी से मुझे छुट्टी मिले तब मैं वापस सही सही से जाऊंगा। और ना मेरा उधर कोई न्यूसेंस होगा, ना किसी से मेरा झगड़ा होगा। जो भी डिसिप्लिन है वो भी मेंटेन करूंगा। ठीक है।